नमस्कार पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। भीषण है घूर्णिबलय प्रभाव में सारा राज्य में लगी रही लगाण वर्षा 24 घंटे प्रबल अति प्रबल वर्षा जारी दक्षिण ओडिशार प्राय अंचल को जारी है सतर्क रही सूचना। उपकूल ओडिशा समेत उत्तर ओडिशार 2टी जिला को सतर्क रही ऑरेंज वार्निंग देला पाणीपाग केन्द्र। आज 8टी जिले में भयंकर कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात घूर्णिझड़ सांग कुआपथर झड़ देखा मिल एने सतर्क रहा विभाग ऑरेंज वार्निंग सह चेतावनी जारी होती। एपटे 18 जिले में आज भी कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात देखा मिल घूर्णिबलय प्रभाव में 18 जिले में आज भी बिजुली घड़घड़ी वर्षा वज्रपात घूर्णिझड़ सांग को कुआपथर वर्षार संभावना बिजुली घड़घड़ी सांग को अधिकांश स्थान में पवन बेग 40 ରୁ 50 किलोमीटर सह 60 किलोमीटर झटका पवन देखा मिल सूचना रखिला पाणीपाग केन्द्र। आगामी किछि घंटा मध्य राज्यर मयूरभंज बालेश्वर गंजाम रायगड़ा कलाहांडी नवरंगपुर कोरापुट और मालकानगिरी को सतर्क रहा कहुई। 2 ରୁ 3 घंटा मध्य समस्त जिला मान भयंकर कालबैशाखी जनित वज्रपात संभावना रही तेणु सतर्क हो रही पाणीपाग विभाग परामर्श दी वर्षा वज्रपात समय घर न बाहर कि सुरक्षित स्थान रही एवं सूचना रखिला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेज निश्चय नजर पकातु कौन रही आज पाणीपाग को नहीं बड़ अपडेट। घूर्णिबलय केउठी रही केवाड़ को गति कर यार प्रभाव में ओडिशा केते दिन पर्यंत वर्षा वज्रपात सांग को घूर्णिझड़ देखा मिल आज राति राज्यर केउं सब जिला मान भयंकर कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात नहीं 8टी जिला को सतर्क रहा पाणीपाग विभाग परामर्श जारी है। पूर्व भिडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करूँ। यह फेसबुक देखुले पेज को लाइक फॉलो शेयर और कमेंट करने जमा भी भूलु नहीं। भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी जारी कला बड़ सूचना। राज्य मुहा घूर्णिबलय प्रभाव में राज्य में आरंभ हो जाए प्रबल वर्षा। गतकाली राज्यर प्राय अंचल में प्रबल वर्षा वज्रपात सांग को बिजुली घड़घड़ी देखा मिली। मयूरभंज बालेश्वर गजपति रायगड़ा कलाहांडी नवरंगपुर समेत राज्यर अधिकांश स्थान विशेषकर सुंदरगढ़ अनुगुल और देवगढ़ संबलपुर झारसुगुड़ा में प्रबल अति प्रबल वर्षा देखा मिली। कुआपथर सांग को केतेक स्थान में घूर्णिझड़ जारी रही पाणीपाग केन्द्र सूचना रखाई। एपटे आगामी 24 घंटे पुणी राज्यर अनेक स्थान को कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात नहीं सूचना दी जाएगी। आज ऑरेंज वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र 8टी स्थान में भयंकर कालबैशाखी रही पाणीपाग केन्द्र सतर्क कर सर्वाधिक वर्षा वज्रपात और घूर्णिझड़ नहीं मयूरभंज बालेश्वर गजपति रायगड़ा कलाहांडी नवरंगपुर कोरापुट और मालकानगिरी जिला को सतर्क रहा कहुई। आज राति समस्त जिला मान भयंकर कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात सांग को घूर्णिझड़ देखा मिल 60 किलोमीटर बेगर बहिब पवन झटका पवन अधिकांश स्थान में देखा मिल पथर छड़ समस्त को सतर्क रहा पाणीपाग विभाग परामर्श जारी होती। एपटे आउ किछि जिला को आज येलो वार्निंग देछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। 24 घंटा मध्य सुंदरगढ़ केउंझर जाजपुर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी गंजाम कंधमाल नयागढ़ बौद्ध और अनुगुल ढेंकानाल जिला पाणीपाग विभाग येलो वार्निंग दी जाए। समस्त जिला मान कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात संभावना रही बिजुली घड़घड़ी वज्रपात गोटे कि 2टी स्थान में भयंकर होबार संभावना कर विभाग। सर्वाधिक वज्रपात नहीं भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा केउंझर सुंदरगढ़ और कंधमाल और गंजाम जिला को पाणीपाग विभाग सतर्क रहा कहुई। पवन बेग समस्त जिला मान 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर बहिबार संभावना रही गोटे कि 2टी स्थान में कुआपथर वर्षा होबार संभावना कर पाणीपाग केन्द्र। तेणु यह सब जिले में सतर्क हो रही विभाग परामर्श दी जाए।